सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ रैंक चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हेल्थ टॉपिक्स एंड मेडिकल रिलेटेड वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रईस पटेल। आप देख रहे हैं हेल्थ रैंक चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ श्वासारी प्रवाही, यानी कि एक प्रकार का लिक्विड है जो एक प्रोप्राइटरी मेडिसिन है, प्योर आयुर्वेदिक है और दिव्य फार्मेसी द्वारा बनाई जाती है, यानी कि बाबा रामदेव की प्रोडक्ट्स। यह है ट्रस्टेबल प्रोडक्ट्स है, काफ़ी अच्छी है, बाजार में चलने वाली। इसके बारे में पूरी जानकारी लेते हैं दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं ये जो श्वासारी प्रवाही है, एक प्रकार का लिक्विड बोतल में आती है 250 ml में, जिसकी प्राइस है 50 रुपये। आपको ऑनलाइन मिल सकती है या फिर मेडिकल स्टोर पर मिल सकती है। यह आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन जिसे कहा जाता है। इसके अंदर जितने भी इंग्रेडिएंट्स डालकर बनाया गया है सब आयुर्वेदिक से प्योर। और ये खास करके इसके उपयोग की अगर बात करें तो दोस्तों, जो कॉमन कोल्ड होता है, सर्दी ज़ुकाम या सीजनेबल सर्दी ज़ुकाम होता है, या फिर किसी को एलर्जिक कंडीशन होती है, अस्थमा जैसी प्रॉब्लम होती है, या फिर डस्ट की प्रॉब्लम के कारण किसी को छींकें आती है, इस प्रकार की अगर एलर्जी है तो भी ये काम करती है उसके अंदर। या फिर कॉमन कोल्ड कह दीजिए, किसी भी प्रकार का सोर थ्रोट, गले में इन्फेक्शन, या फिर कफ जो हो जाता है, जो सूखा या फिर गिला, किसी भी प्रकार का कफ में भी काम करती है। और दोस्तों ये खास करके देखें तो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन जिसे कहा जाता है, उसके अंदर ये खास काम करती है। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों इसकी एक्टिव इंग्रेडिएंट्स की। यहाँ पर देख सकते हैं सब आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स के अंदर बात करें तो छोटी कटेली, काला बादशाह, सफ़ेद बादशाह, बनपशा, तुलसी देसी, छोटी पीपल, दालचीनी, लविंग इसके अंदर डाला गया है, साथ में सौंठ भी है, सोमतला, तेजपत्र, बांगरा, लिशोडा, अमलताश, मुलेठी, काली मिर्च पाउडर डाला गया इसके अंदर, साथ में शुगर बेस इसके अंदर डाला गया। दोस्तों ये शुगर बेस है इसके अंदर, यानी कि काफ़ी मीठी आती है स्वाद में। तो जो डायबिटीज़ के पेशेंट है उसको लेना नहीं ठीक रहेगा, क्योंकि उसका ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है। इसलिए जो डायबिटीज़ से पीड़ित जो भी पेशेंट है या दर्दी है, मरीज़, वो नहीं ले सकते हैं। मीठा स्वाद के इसके अंदर शुगर बेस डाला गया, यानी कि मीठी बनाने के लिए शुगर बेस डाला गया, तो उसको प्रॉब्लम हो सकती है। साथ में दोस्तों बड़े बूढ़ों सबके लिए है, लेकिन कुछ सावधानी के साथ लेनी चाहिए। प्रेग्नेंट वुमेन है तो भी इसको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कुछ जो इंग्रेडिएंट्स सब आयुर्वेदिक, लेकिन कुछ हो सकते हैं गर्म तासुरी के हैं तो उसके अंदर प्रॉब्लम हो सकती है, तो डॉक्टर की सलाह लेने के बाद ही लें। अब दोस्तों बात करते हैं इसका डोजेज क्या हो सकता है। यहाँ पर देख सकते हैं 10 से 15 ml दिन में 2 से 3 बार लिया जा सकता है आपसे, यानी कि 2 से 3 चम्मच आपको दिन में 2 से 3 बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं। इसके फ़ायदे की मैंने बात की, इस प्रकार से कफ है, अस्थमा और साथ में कॉमन कोल्ड या फिर एलर्जी कंडीशन सबके अंदर एक काम करती है। काफ़ी अच्छी इसका रिजल्ट है। लेकिन आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन, यानी कि आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट होने के कारण ये दोस्तों तुरंत इफेक्ट नहीं करती। जैसे एलोपैथिक कोई भी कफ सिरप लेते हैं तो आपको तुरंत राहत मिलती है उसके अंदर, कफ के अंदर या फिर खांसी में। इसके अंदर थोड़ा टाइम लगता है, 2-3 दिन के बाद इसको रिजल्ट मिलता है। लेकिन जिसी को एलर्जिक होता है प्रॉब्लम, तो ये लेते हैं तो ठीक रहता है उसको, क्योंकि इसकी कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होती है सब आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स के कारण। इसके अंदर आपको सेडेशन भी नहीं होगा, जो एलोपैथिक कफ सिरप में जो होता है एक प्रकार का आपको नींद आती है, ऐसा इसके अंदर नहीं होगा। तो ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से मैंने आपको पूरी जानकारी दी है। श्वासारी प्रवाही करके जो दिव्य फार्मेसी द्वारा बनाई जाती है, बाबा रामदेव के प्रोडक्ट के बारे में पूरी जानकारी दी। आशा करते वीडियो पसंद आएगी। कुछ कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, पास में बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो के नीचे दिए गए थंब बटन पर क्लिक करके इसे लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को जरूर शेयर करें। किसी भी एक व्हाट्सएप ग्रुप पर इसे आप शेयर कर सकते हैं, ताकि आपके रिलेटिव या आपके दोस्त इस वीडियो को देखकर कुछ जान सके, कुछ सीख सके और हमारे चैनल के साथ बने रहे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे कभी मिस न हो सके। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए।